नमस्कार फ्रेंड्स, मैं रोज़ी मेहता आज आपके लिए जो ट्रीटमेंट लेकर आई हूँ वो है कोल्ड एंड कफ का ट्रीटमेंट। कोल्ड एंड कफ का ट्रीटमेंट आप कैसे करेंगे? लेफ़्ट इंडेक्स फिंगर पे 4th वर्टिकल मेरिडियन लेंगे, 3rd वर्टिकल मेरिडियन लेंगे। ठीक है, जो 4th वर्टिकल मेरिडियन पे ट्रीटमेंट करेंगे उसमें करेंगे आप 3-6 टोन 4-5 सीडेट। ठीक है, 4th वर्टिकल मेरिडियन पे ट्रीटमेंट करेंगे 3-6 टोन 4-5 सीडेट। जो 3rd वर्टिकल मेरिडियन पे ट्रीटमेंट करेंगे सेम फिंगर पे, लेफ्ट हैंड की इंडेक्स फिंगर पे ही 3rd वर्टिकल मेरिडियन पे जो ट्रीटमेंट करेंगे 3 टोन 4 सीडेट। ठीक है, तो ये आप ट्रीटमेंट करेंगे तो इससे क्या है, आपको कोल्ड एंड कफ में आराम आएगा। ठीक है, तो फ्रेंड्स, अगर आप आयुर्वेदिक एक्यूप्रेशर सीखना चाहते हैं तो ये आप सभी प्रॉब्लम को कैसे ठीक करना है इजीली सीख पाएंगे, तो आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। ठीक है, तो अगर आप सीखना चाहते हैं 8076015959 पे कॉल करके पूछ सकते हैं। फीस बहुत ही कम है, अगर आप सीख जाते हैं तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। ठीक है, तो फ्रेंड्स, नेक्स्ट टाइम मिलते हैं, नेक्स्ट ट्रीटमेंट लेकर आऊँगी। तब तक के लिए आपसे विदा लेती हूँ। नमस्कार।